कोडेन सिरप की गैर कानूनी फरोख्त बेनकाब मुश्तरका ऑपरेशन में 3 अफराद गिरफ्तार। हैदराबाद में प्रोहिबिशन एंड एक्साइज डिपार्टमेंट और ड्रग्स कंट्रोल एडमिनिस्ट्रेशन तेलंगाना की एक मुश्तरका कार्रवाई के दौरान कोडेन पर मबनी खांसी के शरबतों की गैर कानूनी फरोख्त का बड़ा रैकेट बेनकाब हुआ है। ये खुसूसी ऑपरेशन 21 अप्रैल को अंजाम दिया गया, जिसमें 3 अफराद को गिरफ्तार किया गया और 2 मेडिकल शॉप्स के लाइसेंस मनसूख कर दिए गए। तहकीकात का आगाज इस वक्त हुआ जब रंगारेड्डी जिला में एक्साइज इन्फोर्समेंट टीम ने रामत्तापुर इलाके में 1.050 किलोग्राम खुश्क गांजा रखने वाले 2 अफराद वाबेओ कुलकर्णी और मनोपत्ती भानु प्रकाश को गिरफ्तार किया। पूछगुछ के दौरान मुल्जिमान ने इंकिशाफ किया कि सिकंदराबाद के लालापेट इलाके में एक खातून गैर कानूनी तौर पर कोडेन फास्फेट सिरप फरोख्त कर रही है। मजीद तफ्तीश पर हुक्काम ने दर्ज झेल संगीन खिलाफ वर्जियां दरियाफ्त की। रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर के नुस्खे के बगैर कोडेन सिरप की फरोख्त, ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट और मुताल्लिका कवायद के तहत लाजमी सील्स रिकॉर्ड्स का ना होना। हुक्काम का कहना है कि तहकीकात जारी हैं और मुनशियात की गैर कानूनी फरोख्त में मुलव्वस अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। అమ్మ శైలజ నురాలద్దా అట్లా నిలబడు ఇక్కడ ఎక్కడ నిలబడు అర్థం